My dear friends, once again, welcome to Sur Sangam Reflections from Jaipur. I hope these reflections are helping you to meditate upon certain values with which we need to live. I begin today's reflections with a quotation from Shakespeare's play, Macbeth. He says about a story told by an idiot, which is full of sound and fury, signifying nothing. Which means there are people who make a lot of noise, lot of advertisements, lot of promises, lot of big pictures, but actually at the back there is nothing. All huge things, but in reality we find nothing at all. And that is how the world moves. We are attracted by outer ways, outer promises. Very many times these are false. Jesus today tells a little story, a small one. He says there was a father who had two sons and he had a vineyard. He tells the first son, go and work in the vineyard. And he says, yes, I will do it. But he does not do that at all. He simply escapes. Second son, he says, I will not go. But he feels bad about it and then he goes and does the work. Jesus asks, who is right? The first or the second? They say, yes, it was the second. Although he said no, he felt bad about it and then repented, went and did the work. What does Jesus want to say about it? He wants to say about the way the world works, whereby there is a lot of sound, lot of fury, lot of things, but it signifies nothing. Actually, he was referring to the people who so-called Pharisees or the Sadducees, the lawyers, the well-educated people, the so-called religious people who believed that they were the chosen race and therefore the heaven belonged to them. All the rest were nothing at all. But what did they do? They didn't do anything to touch anybody, to help anyone. Everything they did was they flouted their own greatness. And they were actually very, very selfish. While the other people, Jesus says very harsh words, prostitutes and the tax collectors will go to heaven before you. So very harsh. What does he mean by that? Not because they are prostitutes, not because they are tax collectors, they are so-called sinners. But because they have repented, they have changed their life. And once they change their life, they are really saintly people. Whatever must have been their previous life, that is more important. It is not what I show to others, but it is what I do to others that matters. Pyare bhai aur behno, hamari zindagi mein bhi hum bahut kuch dekhte hain. Yeh zamana advertisement ka zamana hai. Bade bade advertisement hum dekhte hain. Lekin aksar वहां पर जाने के बाद देखने के बाद हम जानते हैं उसमें कुछ भी नहीं है, केवल साउंड है, केवल हवा है. और बहुत बार हम लोग भी ऐसा ही करते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि हम दिखा दें लोगों को हम कितने बड़े अच्छे हैं, कितने अच्छे लोग हैं. लेकिन हम वाकई या क्या हम असली काम करते हैं? इसलिए प्रभु हमें बुलावा देता है, हम जहां भी हो, किसी भी संगठन में क्यों ना हो, किसी भी धार्मिक ग्रुप में क्यों ना हो. बात इसलिए नहीं कि वो संगठन या धार्मिक ग्रुप क्या है, कौन सी जाति का है, बल्कि यह है हम किस निस्वार्थ भाव से एक दूसरों के लिए काम करते हैं. हम लोगों ने देखा कोरोना के टाइम पर बहुत सारे लोगों ने काम किया, बहुत सारे जिनका नाम हम बिल्कुल नहीं जानते. उन्होंने गांव गांव जाकर, एक घर घर जाकर लोगों को बचाया, उनका मदद किया. हर जाति में इनको जानने की जरूरत, उन्होंने उसके लिए नहीं किया. वे चाहते थे कि निस्वार्थ भाव से हम काम करें. बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन में भी हम ये देखते हैं, काम इसलिए वहां नहीं चलता क्योंकि बड़े लोग बड़े गद्दी पर बैठे हैं. वो इसलिए चलता, वहां पर छोटे छोटे लोग हैं जो अपना सर्वस्व देते हैं, क्योंकि वो इसकी परवाह नहीं करते कि हमें लोग जानते या नहीं जानते हैं. और बहुत सारे लोगों को जिनको हम कंडेम करते हैं क्योंकि वे हमारे दृष्टिकोण से नहीं है, वे असली लोग हैं जो निस्वार्थ होकर काम करते हैं और कभी कभी गलतियां भी करते हैं, सुधार कर फिर काम करते हैं.
ये एक बड़ा एग्जाम्पल है मुझे और आपके लिए, हम सबों के लिए। जब तक हम लोग ऐसा काम नहीं करेंगे तो कोई भी संस्था हो, कोई संगठन हो, कोई भी राष्ट्र हो, वह उसका बढ़ावा नहीं हो सकता, उन्नति नहीं कर सकता। आप देख लीजिए हमारे बड़े बड़े मकान कौन बनाते हैं, वो वे लोग हैं जो गरीब हैं लेकिन वो उस मकानों में नहीं रहते हैं। हमारे अच्छे अच्छे सड़क कौन बनाते हैं, वे लोग हैं जो बिल्कुल गरीब हैं और वे उस सड़क पर अपनी गाड़ी नहीं चलाते हैं। और इसका फायदा कौन लेते हैं, केवल वे लोग जिनके पास शौहरत है, जिनके पास धन है, सब कुछ है। तो इसीलिए आज प्रभु उन लोगों को बुलावा देते हैं, उन लोगों के लिए उनको एक अच्छी प्रशंसा करते हैं जिन लोगों ने निस्वार्थ भाव से ईश्वर का विल किया है, यानी यही ईश्वर चाहता है। पिछले दिनों में हमने माता मरियम का त्योहार मनाया। माता मरियम इसलिए महान नहीं है क्योंकि उन्होंने प्रभु यीशु को जन्म दिया, बल्कि इसलिए उन्होंने ईश्वर के विल, ईश्वर की इच्छा को पूरी किया। यही इसीलिए प्रभु कहते हैं, हु इज माई मदर, हु इज माई सिस्टर, हु इज माई ब्रदर, वन हु डज द विल ऑफ माई फादर इज माई ब्रदर सिस्टर एंड माई मदर। तो आइए हम थोड़ी देर के लिए मनन चिंतन करें। इसके गहराई से सोचना बहुत जरूरी है। हमें अपने आप से पूछना चाहिए, मैं क्या हूं, मैं किस तरफ हूं। मैं उस तरफ हूं जिसने कहा मैं हां मैं करूंगा लेकिन नहीं किया, या उस तरफ हूं कभी मैंने हो सकता नहीं कहा मैं कर रहा हूं लेकिन बाद में मैंने किया। किस तरफ है मेरे ऊपर निर्भर है। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू।